इस भजन की जो अंतिम लाइन है ये हमारी राजस्थान में हिंदुस्तान की आन बान शान स्वर्गीय गोपाल जी बजाज ने इसको गाया। और इस भजन की जो अंतिम पंक्ति है वो जो महेश मंडली के जितने भी भक्त हैं और यहाँ जो भी भक्त हैं हर शनिवार को ये बात लागू होती है कि आदमी पूरे वीक कुछ ना कुछ पूरे सप्ताह अपने कार्य में व्यस्त रहता है, लेकिन जब भी शनिवार आता है ये बिछड़ियोड़ा मीत मिलावे बाबो मनेरी आस खुरावे, वो बिछड़ियोड़ा मीत मिलावे बाबो मनेरी आस खुरावे। ये भगतारी लाज बचावे जो जाने भगतारी लाज बचावे जो धावे पर छुपावे। ओ हर जी भाटी गुण गाए गया गोपाल जी शरणे आए गया। ये हकीकत बात है, ये जो भजन गाया गोपाल जी बजा, उनका जब अंतिम प्रोग्राम था हैदराबाद में, उस समय संजय भाई उनके पास बैठे थे। एक बार ताली बजाया सुनिए। ये हकीकत बात है, जब उनका अंतिम प्रोग्राम था हैदराबाद में और गोपाल जी बजाज के पास में संजय भाई बैठे थे, इससे गौरव की बात कुछ हो नहीं सकती। क्या बात है, और बड़ी बात है। हर जी भाटी गुण गाए गया शरीर में आए गए बाबू निकलत ने जाधारी जानी की जग में भारी निकलत ने जाधारी की जग में भारी निकलत ने जाधारी की जग में भारी बाबू निकलत ने जाधारी की जग में भारी जाधारी की जग में बाबू निकलत ने जाधारी जग में भारी
पे जाधारी सावरियों गिरधारी बड़ियों कछ रंग पे जाधारी भगतारे कार भगतारे कार भगता